तो दोस्तों आज शाम के समय हम लोग को एक चिड़िया गिरी हुई मिली जो कि गर्मी के कारण गिरी हुई थी। और देख सकते हैं कि हम लोग उसको पानी पिला रहे हैं फिर भी वो अपनी आंखें नहीं खोल रही है। तो अभी जब गर्मी में ये हाल है तो आगे चल के जब और गर्मी पड़ेगी तब क्या हाल होगा। बस मैं आप लोग से इतना कहना चाहता हूँ कि अपने छतों पर और बालकनी में पानी ज़रूर से रखें, क्योंकि अगर हम लोग पानी नहीं रखेंगे तो यहाँ पे हर जगह पानी सूख रहा है। और ये चिड़िया जो है कुछ समय बाद मर भी गई। अब बहुत बचाने की कोशिश किया मैं, लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं। देख सकते हैं ये कितना तड़प रही है और ये बस गर्मी के कारण हो रहा है दोस्तों। तो पानी रखें और छोटे छोटे चिड़िया की जान बचाएं।